हेलो एंड वेलकम एवरीवन। तो आज जो मैं प्रोडक्ट लेके आया हूँ वो बहुत ही प्रभावकारी प्रोडक्ट है, स्पेशली मॉनसून जो मौसम चल रहा है अभी और ठंड के मौसम के लिए, जिनको कोल्ड, कफ, नज़ला या जुकाम हो जाता है बहुत जल्दी, जो कि बहुत सारे कारण हैं उसकी वजह से हो जाता है, जैसे एलर्जी है, पॉल्यूशन है, धूल मिट्टी है, या मौसम चेंज से उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और उन्हें कोल्ड एंड कफ हो जाता है। तो ये जो प्रोडक्ट है जो कि है हमदर्द जोशीना, जो कि कम्प्लीटली 100% हर्बल प्रोडक्ट है जो आपके कोल्ड एंड कफ को पूरी तरह से ठीक करेगा। तो इस प्रोडक्ट जो कि हमदर्द जोशीना है, इसका रिव्यू शुरू करने से पहले इसकी स्पेसिफिकेशन, इसका प्राइस, इसकी क्वांटिटी, आप कहाँ से परचेज कर सकते हैं, अगर कोई साइड इफ़ेक्ट है तो उसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू। चलिए मैं आपको बताता हूँ हमदर्द जोशीना, जो कि एक हर्बल रेमेडी है कोल्ड एंड कफ के लिए, वो आप कहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो आप इसे किसी भी फार्मास्यूटिकल शॉप से परचेस कर सकते हैं, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, 1 mg पे, नेटमेट्स और जो फार्मास्यूटिकल साइट्स हैं वहाँ पे बहुत ईजिली अवेलेबल है। तो आप इसे कितने रुपए में परचेस कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। जो ये प्रोडक्ट है, जो क्वांटिटी आ रही है वो आ रही है 200 ml, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और जो प्राइस मेंशन है MRP मैक्सिमम रिटेल प्राइस है वो है 115 रुपये। तो आप इसे 110, 105 या 100 रुपये में परचेस कर सकते हैं आफ्टर डिस्काउंट। चलिए मैं बताता हूँ आपको इसकी डोसेज क्या है। आपको इसको यूज़ करने से पहले अच्छे से शेक करना है और आप इसे कूल और ड्राई प्लेस पे रखिए, सनलाइट के कांटेक्ट में नहीं आने चाहिए। और जैसा कि इस पे लिखा है कि यूनानी मेडिसिन है, तो किसी भी साइड इफ़ेक्ट से ये फ्री है, जबकि थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा वीडियो के। तो इसको आपको मिक्स करना है 10 ml ऑफ जोशीना इन 100 ml ऑफ वार्म वाटर। तो 100 ml गर्म पानी में आपको 10 ml जोशीना मिक्स करना है। और आपको ब्रेकफास्ट से पहले, मॉर्निंग में पहली चीज़ ये करनी है, और आपको सोने से पहले इसको लेना है। जो बच्चे हैं वो इसका यूजेस कर सकते हैं, वो उनको आधी क्वांटिटी दी जाएगी जो कि एडल्ट को दी जाती है, उससे हाफ क्वांटिटी में इसको दिया जाएगा। जो कॉम्पोजिशन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सब नेचुरल प्रोडक्ट हैं, किसी भी टाइप का मतलब केमिकल और उससे फ्री है ये। मैं आपको इसके यूजेस बताता हूँ। जैसा कि इस पर लिखा हुआ है कि फाइट्स फर्स्ट साइन ऑफ कफ एंड कोल्ड। जितना भी कोल्ड एंड कफ होते हैं, जो पहले साइंस होते हैं, जैसे आपको कफ होना या फिर आपको गले में इचिंग होती है, जैसा कि आप देख भी पा रहे हैं, इची थ्रोट, कफिंग, स्नीजिंग, तो ये सब ये दूर करता है। और आपको लॉन्ग टाइम तक इसका यूज़ करेंगे तो और ज़्यादा फ़ायदा, आपको कोल्ड या कफ होगा ही नहीं अगर आप इसका इस्तेमाल रेगुलर करते हैं। आप इसमें देख पा रहे हैं किस किस प्रोडक्ट का यूज़ हो, जैसे मुलेठी है, उनाब है, अमलतास है, तुलसी है। ये सब एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ रखते हैं और आपके कोल्ड कफ को सब ठीक करने में बहुत मदद करेंगे। जैसे मुलेठी है, आपके थ्रोट में जो इरिटेशन होती है उससे आपको निजात दिलाएगी। उनाब है, कफ हो गया आपको, या फिर आपके रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, कुछ बीच में फंस रहा है, जैसे कफ फंस जाता है तो उसको निकालने में हेल्प करेगा। अमलतास आपको कफ से रिलीव करेगा, और जो चेस्ट में कंजेशन हो जाता है जिससे आपको ब्रीदिंग लेने में भी थोड़ी प्रॉब्लम होती है, उससे भी निजात दिलाएगा। तुलसी बेस्ट है इन चीज़ों में। तुलसी आपको कफ कोल्ड दोनों में, या आपका सीज़न चेंज होता है तो उससे जो प्रॉब्लम्स होती हैं, एलर्जी होती है, आपको कोल्ड एंड कफ हो जाता है, उससे निजात दिलाने में बहुत हेल्प करता है। तुलसी तो आप कच्ची तुलसी भी खा सकते हैं, पानी में धो के आप इसका सेवन कर सकते हैं, तो बहुत फ़ायदा करती है अगर लिमिटेड क्वांटिटी में ली जाए तो इसके यूजेस क्या हैं? इसके यूजेस बहुत सारे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका यूज़ होता है इचिंग थ्रोट में। आपकी थ्रोट में इन्फेक्शन हो जाए या आपकी थ्रोट में इचिंग हो, खुजली हो, आपको इरिटेशन हो, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कफिंग हो, खांसी बहुत ज़्यादा है, खांसी आपको ठीक नहीं हो रही, तो आप इसका रेगुलर यूज़ कीजिए, आपकी खांसी जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी। स्नीजिंग है, आपको कोल्ड हो रहा है, आपको छींकें आ रही हैं, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और आपकी छींकें कुछ टाइम में पूरी तरह ठीक हो जाएगी। तो बहुत सारे यूजेस हैं इसके, आप यूज़ करना चाहें। आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, प्रॉपर ब्रीथ नहीं ले पाए हैं, एलर्जी हो गई है आपको, पॉल्यूशन की वजह से आपको इरिटेशन हो गई है, मौसम चेंज हुआ हो तो उसकी वजह से जो प्रॉब्लम हो रही है, ये कम्प्लीटली ठीक करेगा। और जैसा कि आप प्रोडक्ट पे देख पा रहे हैं, किसी टाइप के अल्कोहल का यूज़ नहीं हुआ है, नो अल्कोहल,
नॉन ड्राउजी फॉर्मूला, तो आपको नींद भी नहीं आएगी इसको लेने के बाद। जस्ट आपको लिमिटेड क्वांटिटी में इसका यूज़ करना है और लॉन्ग टाइम तक इसका यूज़ करना है, ताकि आपको जो फ़ायदे हैं वो पूरी तरह इसके मिल पाएँ। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, अगर आप इसका सेवन कर रहे हैं तो आप एटलीस्ट कोल्ड कफ में इसका सेवन 1 से 2 हफ्ते तक करिए। किसी टाइप का साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जबकि थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट जो मैंने रिसर्च करे हैं वो हैं बेसिकली आपको कई बार कई लोगों को शिकायत कॉन्स्टिपेशन या फिर लूज मोशंस की शिकायत आ जाती है अगर ज़्यादा क्वांटिटी में ले रहे हैं। थोड़े गर्म हैं, इसमें तुलसी का यूज़ हुआ हुआ है और बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जैसे मुलेठी वगैरह गर्म होती हैं, तो आपको थोड़ी इरिटेशन हो सकती है स्टमक में। बस यही साइड इफ़ेक्ट हैं, और कोई साइड इफ़ेक्ट मेरे रिसर्च करने के बाद तो मुझे पता नहीं चला है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। मैं उस कमेंट को पढ़ के एज सून एज पॉसिबल आपका रिप्लाई करने का ट्राई करूँगा। तो ओवरऑल जोशीना जो ये है, हमदर्द जोशीना है, खांसी और सर्दी के लिए एक हर्बल इलाज है, ट्रस्टेड है, बहुत टाइम से लोग इसका यूज़ करते आ रहे हैं। यूनानी रेमेडी है कोल्ड एंड कफ के लिए, आपके इस थ्रोट में प्रॉब्लम है, सो सब चीज़ों के लिए ये आपके इरिटेशन के लिए, एलर्जी के लिए ये आपकी पहली चॉइस होनी चाहिए। और किसी टाइप के साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बच्चे और जो अडल्ट हैं दोनों के लिए ये बिल्कुल सेफ़ है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।